वेरी गुड मॉर्निंग। आज एक नया प्रॉब्लम आपको दिखाना चाहता हूँ इंटरसेप्टर में। ओके, ये प्रॉब्लम को हम लोग को लगा अराउंड अबाउट 5 to 10 days जस्ट टू फिगर इट आउट प्रॉब्लम कहाँ से है। सो आई वुड लाइक माई व्यूअर्स टू नो इशू कहाँ से होता है और उसका सल्यूशन क्या है। एक्चुअली आपका इंजन का अंदर से आपको आवाज़ आएगा एज इफ समथिंग इज़ लूज समवेयर। ओके, आपका नीचे से भी अब कहाँ से पता नहीं चलेगा आपको। ओके, इट विल बी समवेयर फ्रॉम हियर। यहाँ पे बैठा हुआ टाइम में आपको फील होगा कि कुछ लूज है, समवेयर है, समवेयर इनसाइड, एज इफ द बाइक इज़ गोइंग टू फॉल अपार्ट। ये फीलिंग होगा आपको। सो इसका एक ही सोल्यूशन है। तो ये हम लोग एक्चुअली हम मैकेनिक सब लोग मिल के ही इसका सोल्यूशन निकाला था। सो ये आपका सर्विस सेंटर भी इस सोल्यूशन निकालने में असमर्थ था। सो आफ्टर अ लॉट ऑफ रिसर्च हम लोग आफ्टर टाइटनिंग ऑल द बॉल्स एंड आफ्टर लॉट ऑफ रिसर्च, और ये पिलियन राइडर के साथ पता नहीं चलेगा फिर। ओके, ये सोल्यूशन अगर पिलियन राइडर के साथ चल रहे हैं और वो आवाज़ नहीं है, ठीक है, वो आवाज़ हिरा जाएगा, और सिंगल राइडर में वो आवाज़ आ जाएगा। वो इसका एक्चुअली एक ही सोल्यूशन है कि प्रॉब्लम था ये आपका शॉकर, एक तरफ का शॉकर प्रॉब्लम था, दूसरा तरफ ठीक है। अनफॉर्चुनेटली वारंटी में क्लेम आ गया और ये मैंने वहाँ पे जाके क्लेम भी किया और ये मिल गया। एंड आफ्टर दैट द साउंड इज़ गॉन। एंड इफ़ यू वांट वो हम आवाज़ आपको भेज सकते हैं किस तरह का आवाज़ होता है। ठीक है, इट विल बी अ रैटलिंग साउंड फ्रॉम समवेयर, आई विल नॉट बी एबल टू फाइंड आउट, समवेयर बिलो द टैंक वैसा फील होता है। मगर उसका प्रॉब्लम है, उसका सोल्यूशन यहाँ पे आ जाएगा। थैंक यू।